हम अब क्या देखने जा रहे हैं? ये बहुत सारे जानवर बहुत मजे मजे के लग रहे हैं। वाह, ये है कौवा। ये कैसे बोलता है? और ये है एक जूस। ये बतख की तरह ही लगती है। और ये बहुत सारे जानवर। ये है गॉट। मैं की तरह बोलती है ये। और ये एक डॉगी है, इसे डॉग भी कहते हैं। वाह, बहुत मजे के जानवर हैं सारे। बेबी, मजा आ रहा है ना तुमको? बहुत मजेदार है ये सब। अरे अच्छा, चले ठीक है। वाह, बहुत अच्छा, इतने सारे जानवर, क्या बात है। आज तो बहुत सारे जानवर देखने को मिल रहे हैं। वेरी वेल। ये है एक भेड़, जिसे शीप भी कहते हैं। ये ऐसे बोलती है। ये समझे इसकी खाला की बेटी।